एक बार एक सुंदर सा तोता गांव में आता है। फिर वहां पर एक आदमी रस्सियों से पकड़कर उसे पिंजरे में बंद कर देता है। वहां तोता बहुत दुखी हो जाता है और रोने लगता है। फिर अचानक उसकी आवाज़ सुनकर कहीं से एक बाज आता है और पिंजरे पर बैठ जाता है और फिर तोते को छुड़ाने लगता है। तोते को छुड़ाकर बाज और तोता दोनों आसमान में उड़ जाते हैं। अब आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।